यानी अगर किसी को लेके सांप ने काटा हो तो उसमें मुख्तलिफ मुख्तलिफें पैदा होती हैं मस दिन पर उसके हमला होता है खून बहने लग जाता है और नींद आती है बहुत गहरी और एक दफ़ा नींद आ जाए तो फिर मरीज गया फिर वो संभाला नहीं जा सकता इसलिए कॉफी पिलाते हैं उसको बार बार कि किसी तरीके से ये जागा रहे साप के जगह दो किस्म के हैं एक वह है जो असाब पे हमला करते हैं और उनमें चोटी का जहर नाजा है जो इन सब सरदार समझा जाता है एक है जो खून पर हमला करते हैं और उनमें लेकेसिज बोथ्राफ्स वगैरह इस किस्म की दवाएं हैं खून पर हमला करने वाले इस तरह हमला करते हैं जैसे आप दूध में अगर खटास डालें तो दूध फट जाता है तो सांप के वो जहर जो बहुत ही हाईली कंसनट्रेटेड प्रोटीन्स पर मुश्तमिल होते हैं ये जब खून में दाखिल हों किसी के तो अपने जात में वैसे जहर नहीं है आप वो सांप का जहर पूरा पी जाएं अगर आपके मुंह में जख्म नहीं है अंतरियों में जख्म नहीं है तो कोई तकलीफ नहीं होगी इसीलिए डॉक्टर कहते हैं आप सांप का जहर चूस जाए गहर में लेकिन अगर जख्म हो तो फिर खतरा है ये ऐसा ही है आपके अंदर खून है और खून तो जहर नहीं है लेकिन किसी और का एक कतरा दाखिल करेंगे फिर देखें क्या होता है सारा जिसम भड़क उठेगा और उसके खिलाफ एक रद्द पैदा होगा ये जो रद्दमल है ये अल्लाह तला ने खून की पाकिदगी और उसकी हिफाजत के लिए और नस्लों और उनके मिजाजों की हिफाजत के लिए एक निज़ाम जारी फरमाया हुआ है इसलिए इंसान का खून भी सिर्फ यह बहस नहीं है कि इंसानी खून है या जानवर का खून है इंसान का खून भी इंसान के लिए जहर बन जाता है बस अगर मुंह से आप खून किसी के अंदर जख्म में थूक दें तो सांप का असर करेगा वो इसलिए सांप बचा क्योंकि बदनाम है हर आदमी के खून में ये जहर मौजूद है अब जो जहर खून पर हमला करते हैं वो इस तरह हमला करते हैं कि उसको दही बना देते हैं उसको खून फटने लगता है छोटे छोटे जिस तरह बिजली का असर पड़ता है इंसान के ऊपर कि सारा खून कर में तब्दील हो जाता है लोथड़ों में तब्दील हो जाता है बाद जहर ऐसे हैं जो इसका बरक्स ये असर दिखाते हैं कि खून में जमने की ताकत ख़त्म हो जाती है और वो नाक और हर ऐसी जगह जहां म्यूकस मेम्ब्रेन और जल्दें मिलती हैं वहां से खून बहने लगता है उसको नाखनों के बीच में से पुरों में से निकलता है और बज दफ़ा खून उस पर भी बहते हैं जबकि जमरा हो वो इस तरह के जो पिंक सा खून निकलेगा वो नीम खून होता है वरना अंदर लोथड़े बन चुके होते हैं वो वो भी बह जाता है क्योंकि ये सांप के जहर उन जोड़ों पर भी हमला करते हैं जहां दो जिल्दे मिलती हैं एक अंदरूनी जिल्द कहलाती है एक बरूनी अंदरूनी जिल्द को मुकिस मेंब्रेन कहा जाता है अब नाक के अंदर एक मेमब्रेन है एक जिल्द यहाँ दोनों का एक किनारा है बारीक होठों पर भी आके एक किनारा है जहां से अंदर और बाहर का फर्क होता है तो अमूमन सांपों के हमले में यहां से जहर जारी होते हैं